बॉयज पीछे गाय आ रही है। लुक एट माय साइड मिरर। बचो बचो, साइड पे हो, जल्दी जल्दी जल्दी, हटो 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 हटो। वीडियो स्टार्ट हो गई। मिठाई कहाँ है? वो रे हाँ? वो रे। अस्सलामुअलैकुम बॉयज़, थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग माय चैनल। आपने मेरी पहली वीडियोस को भी पसंद किया, उसका बहुत बहुत शुक्रिया। आज हम संडे राइड पर निकले हैं और इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ ये वीडियो भी आपको पसंद आएगी। सो स्टार्ट करते हैं आज की राइड। मेरे साथ कुछ और राइडर्स भी मौजूद हैं, जिसमें हमारे पास होंडा CBR 600 मौजूद है। इसके अलावा हमारे पास कावासाकी 1000Z मौजूद है। इसके अलावा हमारे पास जिक्सर 600 मौजूद है। इसके अलावा जिक्सर 1000 मौजूद है। इंशाल्लाह अब राइड को शुरू करते हैं एंड लेट्स एंजॉय द साउंड बॉयज़। कावासाकी H2 इज़ अ बीस्ट। ये एक ऐसा डेवल है जिसे जो कहता है बस मुझे थ्रॉटल दें और फिर मुझे देखें कि मैं क्या करता हूँ। और आप इसके आगे भी थ्रॉटल सुनेंगे। मेरे साथ राइड को एंजॉय करेंगे। आज है संडे बॉयज़ और हम मौजूद हैं क्लिफ्टन CB वाली रोड पर। ये रोड बिल्कुल खाली होती है सुबह के टाइम पर, तो यहाँ आकर हम अपनी बाइक्स के इंजन को चेक करते हैं, उसकी स्पीड को चेक करते हैं और फ्रीली राइड करते हैं, क्योंकि यहाँ पर ट्रैफिक बिल्कुल भी नहीं होता। लेकिन जब भी आप इस तरह की कोई सुपर बाइक चला रहे हो तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने इक्विपमेंट सारे पहन के इसको बाइक को चलाएँ, अपने सेफ्टी गियर्स को पहनें, हेलमेट लाजमी वेयर करें और जहाँ ट्रैफिक ना हो वहीं बाइक की स्पीड को बढ़ाने की कोशिश करें। अदरवाइज़ नॉर्मल स्पीड पर भी आप चलाएंगे तो आपको राइड का मज़ा आएगा।
क्या हुआ? क्या हुआ? मैं तो पूछ रहा हूँ किलोमीटर लिखना बोलते हैं क्यों, मैंने कहा बस ठीक है, यही पूछना था। तो टेल लूज कैसे हुई वाला? 2-3 क्लिप निकल गए। तो टेल तो लगी भी नहीं है। तेल वो पीछे नहीं है यार, ये वाला पार्ट होता है। अच्छा अच्छा, ये
अच्छा मेरे पीछे आई थी।